नमस्ते मित्रों, अभी इतने में इन्फ्लुएंजा के काफ़ी केसेस देखने में आ रहे हैं। सर्दी खांसी बुखार के केसेस है और 7-8 दिन तक के ये बुखार रह रहा है। उसके बाद में कहीं जाके लोग ठीक हो रहे हैं। ऐसे में कई बार इन्फ्लुएंजा के बाद में वीकनेस का सेंसेशन रोगियों के अंदर हमें होता हुआ देखने को मिलता है। ऐसी वीकनेस के लिए फास्फोरस 30 एक बहुत अच्छा टॉनिक का काम करती है। फास्फोरस 30 की 2-2 बूंदे सुबह शाम यदि 5 से 7 दिन तक के ऐसे रोगियों को दी जाती है तो उन्हें काफ़ी हद तक कमजोरी में आराम हो जाता है। नमस्ते।